એસડીઆરએફની ટીમે બચાવ કામગીરી શરૂ કરી છે અને બોટમાં લગભગ સત્તર જેટલા લોકો સવાર હતા જે પૈકી અગિયાર લોકો સુરક્ષિત છે જ્યારે છ લોકો લાપતા છે વહીવટી તંત્રએ એસડીઆરએફની ટીમ સાથે મળીને ઝડપી બચાવ કામગીરી શરૂ કરી છે બેદરકારી જણાશે તો બોટ માલિક સામે કડક કાર્યવાહી કરાશે તેમ એસડીએમે જણાવ્યું ત્યારે ઘટનાની જાણકારી મળતાની સાથે જ એસડીએમ શુભમ પણ ઘટના સ્થળે પહોંચી ગયા हादसा जो है इसको हो गया डेढ़ घंटे हो गए हैं और इससे पहले डेढ़ घंटे पहले यहाँ पे हादसा हुआ और नाव जो है जो छी नाव है वो कलेक्टिंग का जो है कुछ नाम इसमें सत्रह अभी जो कंफर्म हुआ है कि सत्रह जो है लोग थे उसमें से ग्यारह लोग जो हैं वो बाहर निकले हैं छः लोग अभी लापता हैं एस डी आर एफ की टीम जो है हमारी शुरू रुपुर से निकल गई है आ, वो आ, नाव के पानी के माध्यम से नदी के माध्यम से है। लोग यहाँ पर जस्ट आने ही वाले है। और हैं और जो लोकल गोताखोर हैं और जो बगल के नाव वाले हैं उन लोगों ने लोगों को बचाया और आशा है कि जो है और लोग भी जो हैं तो कुछ महिलाओं और बच्चों की खबर है सर कितने कितने लोग डूबे हैं सर महिलाओं और बच्चों के कितने लोग डूबे जाने की खबर है सर आ, जो टोटल जो आपको बताया कि अभी छह लोग जो है जी अभी नहीं लापता है वो लोग नहीं मिल पा जी और इसका जो नंबर है हम लोग ऑपरेशन करेंगे जी नंबर जो है वो सत्रह लोग नाव पे थे हाँ ये जो नंबर है उनकी जारी है परिश्रम हुए हैं नाव रही है उधर तो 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 कर रही है कर रही है एक बार जब हम लोग सबसे पूछताछ कर लेंगे और ये रेस्क्यू ऑपरेशन जो है कंप्लीट होगा तब जाकर के कंफर्म नंबर जो